गाँव में बहुत तेज बारिश हो रही थी। लड़की अपने झोपड़ी से बारिश को देख रही थी और काफी डरी हुई थी क्योंकि उसका घर टूटने वाला था। तभी एक छोटी बच्ची दौड़ते हुए आती है और लड़की के झोपड़ी में छुप जाती है। लड़की कुछ समझ पाती जब तक उधर से एक गाय भी गुस्से में दौड़ती हुई आती है। लड़की समझ जाती है कि छोटी बच्ची ने गाय के बच्चे को मारा होगा। लड़की उस गाय की मदद करने के लिए गाय के साथ उसके बच्चे के पास जाती है। गाय का बच्चा बैठ के रो रहा होता है क्योंकि उसके सिर पर चोट लगी थी। लड़की जल्दी से वहाँ से दौड़ते हुए घर आती है और घर से दवाई का बॉक्स लेकर जाती है और गाय के बच्चे के घाव पर मरहम पट्टी करती है, जिसे देख गाय रोने लगती है। क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।